Okay, this is your unit 3, unit 2, unit 1 and unit 2 is already finished. This is your unit 3. It's a vehicle and their specification. In this unit, you study about the what are the types of vehicle, what are the use of vehicle, and what are their specification, means what specification is required to mention your vehicle data. Okay, in this first topic is automobile engineering. In automobile engineering, you see that automobile engineering is consists of five main branches. First one is mechanical engineering, second electrical engineering, electronics engineering, software engineering, and safety engineering. These five branches together to develop one vehicle. It's called automobile engineering. Means automobile engineering also included mechanical, electrical, electronics, software, and safety engineering. In this mechanical engineering, means आप अगर मैकेनिकल इंजीनियरिंग का पार्ट सोचोगे तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग का क्या पार्ट है, बेसिकली लेआउट ऑफ योर व्हीकल, इंजन, ट्रांसमिशन सिस्टम, देन गियरबॉक्स, ड्राइव सिस्टम, देन योर व्हील्स, स्टीयरिंग, राइट टर्न, लेफ्ट टर्न, टर्निंग, दीज आर द मैकेनिकल इंजीनियरिंग. व्हाट इज इंक्लूडेड इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, अगर आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का सोचोगे तो हेडलैम्प, देन ब्रेक लाइट, देन इंडिकेटर लाइट, देन ऑल इलेक्ट्रिकल कनेक्शन, these are associated with your electrical engineering. If in electronics engineering has the sensor. What are the sensor? First one is the temperature indicator. Temperature indicator is available in your engine mounting. Temperature indicator is available, and this indicator shows the what are the engine temperature in your vehicle. Then seat belt alert, it's a electronics. Okay, then reverse camera, if you start in reverse gear, then reverse camera is activated, and also a reverse parking sensor are also activated. These are the electronics engineering. What is in software engineering? Software engineering, overall software, which means overall programming of your vehicle. What are the input, what are the outputs, this is the programming. This programming is included the software engineering. What is meant by safety engineering? In safety engineering included the airbags, then seat belt. These are the included in under the safety engineering. These five branch together make one product. This is called as a vehicle. And this vehicle design means design of vehicle, vehicle design, development, fabrication, testing. Okay, is included the automobile engineering. Means automobile engineering is a study of your vehicle design, vehicle development, vehicle manufacturing, okay, and production of their that vehicle. Okay. Then next one is type of passenger vehicle, goods vehicle. In passenger vehicle, there is a light moving vehicle and heavy vehicle. In light moving vehicle means light and heavy duty. Light duty, heavy duty. Passenger vehicle also divided into two types, light and heavy. Goods vehicle also divided into two types, light and heavy. In passenger vehicle, light vehicle is motorcycle, then jeep, then bicycles, moped vehicle, then some pickup and car. If you go for the heavy load, you go for double deck. Single deck means mini buses or big buses. Double decks means one के ऊपर एक बस रहेगा तो उसको हम लोग double deck bus बोलते हैं. Okay. So वो buses के अंदर आता है. Heavy vehicle में दो आता है, buses और coaches. Coaches में deluxe coaches और air conditioning. इसके अंदर coaches के अंदर आता है trains.
विद इन इंडिया कोचेस के अंदर आता है ट्रेन एंड बसेस के अंदर सिंगल डेक डबल डेक. सिंगल डेक में भी मिनी बसेस और बिग बसेस. मीन्स मिनी बसेस मीन्स जो सिटी एरिया में घूमती है 21 सीटर 28 सीटर तक, वो मिनी बसेस हो गया. बिग बसेस मतलब जो हमारे ट्रैवल्स के रहते हैं या महाराष्ट्र गवर्नमेंट का जो बस आता है वो बिग बसेस में आते हैं. ओके. गुड्स व्हीकल में आपको आता है लाइट व्हीकल और हेवी व्हीकल. लाइट व्हीकल में आता है आपको डिलीवरी वैन, लाइट ट्रक, टेम्पो. मीन्स टेम्पो में फिर से दो टाइप आते हैं, थ्री व्हीलर टेम्पो, फोर व्हीलर टेम्पो. थ्री व्हीलर टेम्पो आपने देखा रहेगा, ऐप पे कर रहता है. फोर व्हीलर टेम्पो अगर देखा गया तो टाटा का एस आता है, टाटा एस जो फोर व्हीलर टेम्पो में आता है. ओके. लाइट ट्रक मीन्स सिंगल टायर ट्रक. लाइट ट्रक में आता है टाटा 407, 407 टाटा, वो लाइट ट्रक में आता है. डिलीवरी वैन में मारुति का एक वैन आता है डिलीवरी वैन के लिए, और अशोक लेलैंड का एक वैन आता है डिलीवरी वैन के लिए जो छोटे रहते हैं साइज में. ओके. या फिर फोर्स मोटर का जो वैन आता है वो डिलीवरी वैन के अंदर आएगा. और उसमें हेवी व्हीकल्स में आप जाओगे तो फर्स्ट पार्ट आता है ट्रक का और सेकंड पार्ट आता है ट्रेलर और ट्रैक्टर का. ट्रैक्टर हेवी ड्यूटी के लिए रहता है और ट्रेलर भी जो बड़े बड़े लॉन्ग साइज के जो ट्रक्स रहते हैं जिसके अंदर दो या तीन ट्रेलर बिठा के लेके जाते हैं वो ट्रेलर हेवी ड्यूटी में आते हैं. और ट्रक्स, ट्रक्स मतलब अपना नॉर्मल का 16-12 का ट्रक रहता है, बाद में भारत रेंज का भी आपने ट्रक देखा रहेगा. दीज आर द टाइप ऑफ हेवी व्हीकल गुड्स कैरियर. ओके. अगर हम लोग मार्केट की बात करते हैं इंडिया के अंदर, तो इंडिया में जो भी फोर व्हीलर का मार्केट है वो मैक्सिमम मार्केट है 51% का मारुति सुजुकी के पास. मतलब अगर आप फोर व्हीलर देखोगे, मतलब कार देखोगे या लाइट मूविंग व्हीकल्स अगर फोर व्हीलर देखोगे तो मैक्सिमम मार्केट आता है मारुति सुजुकी के पास. उसके बाद आता है हुंडई मोटर्स, उसके बाद आता है महिंद्रा एंड महिंद्रा, उसके बाद टाटा मोटर्स, फिर होंडा कार्स, उसके बाद आता है टोयोटो, उसके बाद फोर्ड, रेनॉल्ट और निसान. दीज आर द मेजर कार कंपनी इन इंडिया. अगर आप कार की बात करोगे तो फर्स्ट मारुति सुजुकी आएगा. ओके. टाटा, टाटा मोटर्स, होंडा, टोयोटो, महिंद्रा एंड महिंद्रा, हुंडई, दीज आर द मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री फॉर अ कार. ये आपका जस्ट एक लेआउट है कि कितने परसेंट कौन से कंपनी के कार्स आप इंडिया में देखोगे. ओके. दीज आर द मार्केट सर्वे. ओके. उसके बाद आता है इंडिया में टू व्हीलर कौन कौन से आते हैं. टू व्हीलर में कौन कौन है इंडिया में, आपने भी देखा रहेगा, बजाज, रॉयल, ये हार्डली डिवीजन. अभी तो हार्डली डिवीजन बंद हो चुका है इंडिया से, पर वो था तभी. बाद में हीरो, देन होंडा, पियाजो, महिंद्रा, यामाहा, कावासाकी, रॉयल एनफील्ड, सुजुकी, ट्रम्प्ट एंड टीवीएस. दीज आर द टू व्हीलर इन इंडियन मार्केट. ओके. अभी आप एक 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 व्हीकल का नाम अगर जानना चाहते हो तो बजाज का तो आप सबको मालूम है, बजाज पल्सर है, प्लैटिना है, बहुत सारे बजाज के व्हीकल्स है. हार्ली डिवीजन में एक ही आता है 350 सीसी का इंजन में एक ही व्हीकल आता है उनका, हार्ली डिवीजन 350D. ओके. हीरो में भी आपको मालूम है हीरो पैशन है, स्प्लेंडर है. होंडा में मालूम है यूनिकॉर्न है. पियाजो में वेस्पा आता है गाड़ी, पियाजो का. महिंद्रा, महिंद्रा टू व्हीलर में आपने देखा रहेगा. मोपेड में महिंद्रा बहुत सारे टू व्हीलर्स बना चुका है. यामा के अंदर भी बहुत सारे आप व्हीकल जानते हो. कावासाकी, रॉयल एनफील्ड तो हर एक को मालूम है, बुलेट है एक ही है. सुजुकी मतलब एसएस का, सुजुकी का मोपेड है एसएस व्हीकल. ओके. ट्रम्प ये तो फिर से रॉयल एनफील्ड की जैसा एक गाड़ी बनाती है, एक ही व्हीकल है इंडिया में उनका. ओके. और टीवीएस के भी बहुत सारे व्हीकल्स आपको मालूम है. ये इंडियन के टू व्हीलर्स है. इंडिया के अंदर जितने भी टू व्हीलर्स है वो सब कंपनी के हम लोगों ने यहाँ पे लोगो लगाए. ओके. नेक्स्ट, व्हीकल स्पेसिफिकेशन. अगर आप देखोगे तो व्हीकल स्पेसिफाई किया जाता है टाइप ऑफ व्हीकल, कैरेज कैपेसिटी, मेक, मॉडल और ड्राइव. मतलब ये चार में हम लोग व्हीकल डिस्टिंग्विश कर सकते हैं. कौन सा भी अगर व्हीकल आप देखोगे तो ये टोटल 5 कैटेगरी है. 5 कैटेगरी में वो डिवाइड रहेगा. टाइप मतलब क्या, वो व्हीकल कौन सा है, लाइट मूविंग व्हीकल है, हेवी ड्यूटी है, या फिर आप सोचोगे कि मतलब द गुड्स कैरियर है, पैसेंजर व्हीकल है, ये हो गया उसका टाइप. ओके. कैरेज कैपेसिटी मतलब कितना कैपेसिटी, लोडिंग कैपेसिटी कितना है उसका. 1 टन है, 2 व्हीलर है तो 2 आदमी का है, 4 व्हीलर है तो 5 सीटर है या 7 सीटर है,
इसको बोलते हैं कैरेज कैपेसिटी। मेक मतलब कौन से कंपनी का है, मारुति सुजुकी का है, टू व्हीलर रहेगा तो हीरो का है या होंडा का है, कौन सा मेक है वो। मॉडल, मॉडल मतलब क्या कि उस व्हीकल का नाम क्या है, अगर मारुति सुजुकी रहेगा तो स्विफ्ट है, हुंडई रहेगा तो कौन सा है, वरना है टाटा मोटर्स रहेगा तो सफारी व्हीकल है, तो ये हो गया उसके मॉडल। और ड्राइव मीन्स, फर्स्टली ड्राइव में एक आता है कि लेफ्ट हैंड ड्राइव और राइट हैंड ड्राइव, पर विद इन इंडिया हमारे पास लेफ्ट हैंड ड्राइव नहीं रहता, राइट हैंड ड्राइव रहता है। मतलब अगर आप व्हीकल को पीछे से देखोगे तो राइट हैंड साइड में आपको ड्राइवर मिलेगा, तो राइट हैंड ड्राइव। इंडिया में अगर आप देखोगे तो पूरा राइट हैंड ड्राइव व्हीकल्स आपको दिखाई देगा। ओके, लेफ्ट हैंड ड्राइव यूरोप और यूएस में मोस्टली यूज होता है। ओके, पर अभी इसके बाद भी ड्राइव में क्या आता है, फोर व्हीलर ड्राइव है, टू व्हील ड्राइव है। अगर आपका फोर व्हीलर है तो फोर व्हील ड्राइव या टू व्हील ड्राइव है, इसमें भी ड्राइव आता है। अगर आप ट्रक में जाओगे तो 4/6 भी आता है, मतलब 6 व्हील है उसमें से 4 व्हील ड्राइव है। ओके, तो ड्राइव भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब 5 अगर आप स्पेसिफिकेशन आपको मालूम रहेंगे कौन से भी व्हीकल के, तो आप पूरा व्हीकल स्पेसिफाई कर सकते हो, उसका टाइप कौन सा है, कैरेज कैपेसिटी कितना है, मेक कौन सा है, मॉडल कौन सा है, ड्राइव कौन सा है, ये 5 अगर आपको मालूम रहेगा तो आप व्हीकल का पूरा स्पेसिफिकेशन बता सकते हो। ओके, अभी स्पेसिफिकेशन ऑफ टू व्हीलर, हम लोग कुछ एग्जांपल मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, उसमें आपको दिखाई देगा कि एग्जैक्टली टू व्हीलर का क्या क्या स्पेसिफिकेशन है, अगर आप इसमें जाओगे जिग व्हील्स में। ओके, ओके, तो यहाँ पे मैंने एक्टिवा, होंडा एक्टिवा 6G, ओके, ये हो गया। उसके देखो अभी इमिशन टाइप, मतलब कौन सा 12 स्टेज का कौन सा चल रहा है वो दिखाई देगा। इंजन डिस्प्लेसमेंट, कितना सीसी का इंजन है, 109 सीसी का इंजन है। मैक्सिमम पावर कितना प्रोड्यूस करता है वो। फ्यूल टाइप कौन सा है, पेट्रोल। हेडलैम्प, टायर टाइप ट्यूबलेस टाइप है। व्हील टाइप मतलब व्हील जो है वो शीट मेटल से बने हुए, मतलब अलॉय व्हील नहीं है। वे फोर व्हीलर में जाओगे तो आप अलॉय व्हील ये सब आता है नीचे। आप इसमें अगर ये हो गए आपके बेसिक उसका स्पेसिफिकेशन, मतलब एक्टिवा यहाँ पे दिया होता रहता है, वही सब एक ही लाइन में यहाँ पे दिया हुआ है। देखो इंजन, ग्रैब वेट मतलब टोटल व्हीकल का वेट, फ्यूल टैंक कैपेसिटी कितना है और सीट का हाइट कितना है, ग्राउंड लेवल से सीटिंग का हाइट कितना आएगा वो दिया हुआ है। ओके, ग्रैब वेट मतलब उसका टोटल वेट, व्हीकल का टोटल कितना वेट है वो यहाँ पे दिया हुआ है। ओके, होंडा एक्टिवा इसको अगर आप देखो, अभी तो इतना भी आ गया अभी इसके ऊपर 360 व्यू भी हम लोग देख सकते हैं उसका, एग्जैक्टली गाड़ी दिखता कैसा है, कहाँ से कौन से एंगल से वो गाड़ी क्या दिखेगा, कैसा रहेगा। ओके, ये आप जूम भी कर सकते हैं इसको। ओके, यहाँ पे आप अगर जाओगे तो ये इसके फोटो। ओके, ये हो गया इसका स्पेसिफिकेशन, ये इसका होंडा एक्टिवा। अगर आप दूसरे इसमें जाओगे तो ये होगा देखो रॉयल एनफील्ड का। अगर आप रॉयल एनफील्ड में जाओगे तो रॉयल एनफील्ड का दिया हुआ है, 12/6 का इंजन है, सब इसमें 12/6 का इंजन आएगा। इंजन कैपेसिटी हम लोग बोलते कि 350 cc, तो 346 एग्जैक्टली 346 सीसी आता है, उसको हम लोग 350 बोलते हैं। ओके, एबीएस है इसके अंदर, ड्यूअल चैनल है, ग्रैब वेट है 195 kg। ऑल स्पेसिफिकेशन में आप जाओगे तो आपको यहाँ पे दिया हुआ है गियरबॉक्स कितना है, 5 स्पीड का है। इसके इसमें गियरबॉक्स सीवीटी का मतलब क्या है, कंटिन्यूस वेरिएबल ट्रांसमिशन, मीन्स इसमें ऑटोमेटिकली स्पीड बढ़ेगा उस तरह से उसका डायरेक्टली कनेक्टेड टू योर ड्राइव रहता है, ड्राइव डायरेक्टली कनेक्टेड रहता है, उसको कंटिन्यूस वेरिएबल ट्रांसमिशन बोलते हैं। ओके,
सीवीटी, और यहाँ पे दिया हुआ है देखो, जब अगर गियर की व्हीकल आ गई तो कितना स्पीड है, 5 स्पीड गियर बॉक्स है, बाद में एबीएस है, ड्यूअल चैनल का एबीएस है इसको, व्हील टाइप ओके। यहाँ पे देखो आप व्हील टाइप बोलेंगे तो शीट मेटल का मतलब पूरा फिल अप वाला व्हील आएगा। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये देखो स्पोक है, इसको स्पोक कनेक्टेड है, इसलिए इसको बोलते हैं कि व्हील टाइप स्पोक। टायर दोनों में भी ट्यूबलेस, फ्यूल टाइप पेट्रोल, ये इसका मैक्सिमम पावर है 19.36 और इसका कितना है 7.79। ओके, ये मैक्सिमम पावर। अभी नेक्स्ट व्हीकल हम लोग देखेंगे, नेक्स्ट व्हीकल है केटीएम का 200। केटीएम 200 में आप जाओगे, यहाँ पे मैं बोलता हूँ ऑल स्पेसिफिकेशन, ऑल स्पेसिफिकेशन में आप जाकर जाओगे तो BS6 का ये भी माइलेज दिया हुआ नहीं है, यहाँ पे 1990.5 सीसी मतलब इंजन का 200 सीसी बोलते हैं। इसका पावर है 25.83 PS एट 10,000 RPM। फ्यूल टाइप पेट्रोल, ABS दिया है, ड्यूअल चैनल गियर बॉक्स, 6 स्पीड गियर बॉक्स है इसको, व्हील टाइप अलॉय व्हील है, इसको अलॉय व्हील लगाए हुए है और ट्यूबलेस टायर है, पेट्रोल इंजन। ये हो गए टू व्हीलर के स्पेसिफिकेशन। अगर आप देखोगे तो मतलब मेन क्या है कि टू व्हीलर स्पेसिफाई किस किस में किया जाता है, मतलब ट्रांसमिशन कौन सा है, मतलब गियर बॉक्स क्या है, सीवीटी है या गियर वाला है, गियर वाला है तो कितना स्पीड है, 4 स्पीड 5 स्पीड 6 स्पीड गियर बॉक्स, बाद में एबीएस है या नहीं है, व्हील के टाइप्स कौन से है, कौन कौन से टाइप्स के आपके पास व्हील्स अवेलेबल है, वो सब यहाँ पे दिए रहेंगे। ओके, ये हो गए स्पेसिफिकेशन ऑफ टू व्हीलर। टू व्हीलर के लिए मेन क्या रहता है कि पेट्रोल इंजिन कॉमन है, देयर इज नो एनी व्हीकल विद इन डीजल इंजन। अभी आया है टू व्हीलर इन इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक टू व्हीलर भी न्यूली लॉन्च हुए अभी इंडिया में। ओके, पर टू व्हीलर स्पेसिफिकेशन बोलोगे आप तो पेट्रोल इंजन रहेगा, गियरलेस है या गियर इंजन है, गियर इंजन रहेगा तो कितने स्पीड का गियर बॉक्स है, 4 स्पीड 5 स्पीड और 6 स्पीड गियर बॉक्स रहेगा तो 6 स्पीड मैक्सिमम उसका टॉर्क कितना रहेगा, मैक्सिमम पावर कितना रहेगा। ओके, उसके बाद क्या है कि एग्जैक्टली उसके टॉप स्पीड क्या रहेगी और कैपेसिटी क्या है, मतलब कितने सीसी का इंजन है, 100 सीसी का इंजन है, 150 सीसी का इंजन है, 125 सीसी है या फिर 200 सीसी या 350। ओके, इट्स अ सीसी मतलब कैपेसिटी ऑफ योर व्हीकल इंजन। ओके, सिमिलरली अगर आप फोर व्हीलर में जाओगे, फोर व्हीलर में भी तो फोर व्हीलर का स्पेसिफिकेशन देखो, अभी फोर व्हीलर में आप जाओगे ऑल स्पेसिफिकेशन। अभी आप अगर फोर व्हीलर में देखोगे तो 12 स्टेज आता है, इंजन डिस्प्लेसमेंट आएगा, माइलेज नहीं दिया हुआ, ट्रांसमिशन ऑटोमेटिक, यहाँ पे 2 टाइप के ट्रांसमिशन आते हैं, ऑटोमेटिक और मैनुअल ट्रांसमिशन। मैनुअल ट्रांसमिशन है तो फिर कितना, इसमें देखो और एक दिया हुआ है बूट स्पेस, मतलब कितना बूट स्पेस अवेलेबल है गाड़ी में, अंदर की जगह कितनी अवेलेबल है उसको हम लोग बूट स्पेस बोलते हैं। एयर बैग अवेलेबल है तो कहाँ पे है, नहीं है तो नहीं है, फिर यस और नो, यस देन कहाँ पे अवेलेबल है, पावर विंडो है तो कौन कौन सा पावर विंडो, फ्यूल टाइप, देन एबीएस अवेलेबल है या नहीं है, सेंटर लॉकिंग, फॉग लैंप, ये सब हो गए सुजुकी मारुति सुजुकी स्विफ्ट। अगर आप यहाँ पे देखो, अभी इन्होंने ये दिया हुआ है माइलेज, बाद में डायमेंशन दिया हुआ है कितना डायमेंशन है सब व्हीकल के। ओके, यहाँ पे दिया है पेट्रोल इंजन जनरेट द पावर ऑफ, पावर कितना है 88.50 BHP पावर है, 6000 RPM पे हो जनरेट करता है, और टॉर्क कितना है उसका तो दिया हुआ है 113 न्यूटन मीटर एट 4400 RPM पे उतना टॉर्क है, और ये हो गया आपका पावर जनरेशन, टॉर्क और पावर जनरेशन फॉर फोर व्हीलर, पेट्रोल डीजल सब कुछ दिया हुआ है। नेक्स्ट जाओगे तो
Mahindra Thar. Okay, Mahindra Thar, the Jeep type body is iska. इसमें अगर आप जाओगे 12:6 ट्रांसमिशन ऑटोमेटिक, मैक्सिमम पावर दिया हुआ है, मैक्सिमम टॉर्क दिया हुआ है, माइलेज यहाँ पे नहीं नीचे दिया हो रहा है, इंजन कितना है 2 लीटर है. 2 लीटर क्यों बोलते हैं, क्योंकि क्यूबिक सेंटीमीटर है, क्यूबिक सेंटीमीटर का 3 में डिजिट गया तो 2 लीटर हो गया, मतलब 2.184 लीटर का हो गया. फ्रंट फिगर वो 2 लीटर. क्रूज कंट्रोल है, फोग लैम्प है फ्रंट साइड में है. अभी इसमें आप डिटेल में जाओगे तो यहाँ पे देखो पावर है, बाद में टॉर्क दिया हुआ है, कितना सीसी का इंजन है वो दिया हुआ है, फ्यूल टैंक कैपेसिटी कितना है वो दिया हुआ है, माइलेज दिया हुआ है, डायमेंशन दिया हुआ है व्हीकल का. ओके, बाद में नेक्स्ट व्हीकल हम लोग देखेंगे वो टाटा सफारी का. अगर आप टाटा सफारी में जाके देखोगे तो यहाँ पे ऑल स्पेसिफिकेशन में इमिशन 12:4 है, डीजल है, फ्यूल टाइप ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है, मैक्सिमम पावर है, मैक्सिमम टॉर्क है, इंजन दिया हुआ है, ये भी 2 लीटर सी इंजन पकड़ते हैं हम लोग. फोग लैम्प पता है, फ्रंट साइड में फोग लैम्प है. एसी कहाँ पे है, रियर डक्स एसी है क्या, तो है अवेलेबल है, मतलब पीछे वाले पैसेंजर को एसी अलग से अवेलेबल है. इसमें मैं डिटेल में जाओगे तो व्हीकल का डायमेंशन है, फ्यूल टैंक कैपेसिटी दिया हुआ है. ओके, और इंजन का, इंजन का यहाँ पे पावर दिया हुआ है और टॉर्क दिया हुआ है. ओके, दीज आर द स्पेसिफिकेशन फॉर फोर व्हीलर. यही आप टू व्हीलर में देखोगे तो दीज आर द स्पेसिफिकेशन फॉर योर टू व्हीलर, मतलब टू व्हीलर के स्पेसिफिकेशन है, फोर व्हीलर के स्पेसिफिकेशन है. ओके, ये टू व्हीलर के स्पेसिफिकेशन हो गए, ये आपके फोर व्हीलर के स्पेसिफिकेशन हो गए. ओके, अभी नेक्स्ट एक पार्ट आता है इसका कि व्हीकल का जो लोडिंग में आता है, मतलब हम लोग बोलते हैं ना अभी जो हो गए ये पैसेंजर व्हीकल हो गए. पैसेंजर व्हीकल में टू व्हीलर और फोर व्हीलर हो गए. अभी हम लोग जाएंगे लोडिंग में. ओके, लोडिंग में लाइट वेट व्हीकल का कौन सा है, टाटा एस. ओके, टाटा एस में देखो 2 सिलेंडर इंजन, 700 सीसी का मैक्सिमम आउटपुट देते हैं यहाँ पे आरपीएम, और मैक्सिमम टॉर्क, मैक्सिमम पावर, मैक्सिमम टॉर्क. आपको अगर एक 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 देखने का है तो एक एक हम लोग देखो. क्लच का स्पेसिफिकेशन है, गियर बॉक्स है, स्टेयरिंग कौन सा है, मैकेनिकल है, वेरिएबल रेशियो दिया हुआ है, ब्रेक दिया हुआ है, ब्रेक कौन सा है, डिस्क ब्रेक है फ्रंट को, रियर को ड्रम ब्रेक है, स्पेसिफिकेशन में लिफ है, वेट दिया हुआ है, फ्यूल टैंक कैपेसिटी दिया हुआ है 30 लीटर का है, वेट दिया हुआ है व्हीकल का, मैक्सिमम वेट, ग्रैब वेट. अभी देखो यहाँ पे ग्रैब वेट मतलब क्या, ये व्हीकल का वेट है और इसका लोडिंग कैपेसिटी कितना है. जब लोडिंग की व्हीकल रहती है तो उसको लोडिंग कैपेसिटी भी, अलाउबल लोडिंग कैपेसिटी दिया हुआ रहता है. ओके, ये हो गया लोडिंग के लिए. लाइट मूविंग व्हीकल में लोडिंग, लाइट मूविंग व्हीकल. बाद में नेक्स्ट अगर हम लोग देखोगे तो पियाजो का ये 3 व्हीलर आता है. लाइट में 2 है, 4 व्हील और 3 व्हील. 3 व्हील में देखो ये पावर दिया हुआ है इसका, इसका लोडिंग कैपेसिटी दिया हुआ है, इंजिन है, पेलोड डायरेक्टली दिया हुआ है, ट्रांसमिशन इसका मैन्युअल है, फ्यूल टैंक का कैपेसिटी दिया हुआ है, व्हील बेस दिया हुआ है, मतलब इसमें भी जो भी उसकी रिक्वायरमेंट्स है वो सब दिया हुआ. देखो मैक्सिमम पावर, डिस्प्लेसमेंट, फ्यूल टैंक, ट्रांसमिशन मैन्युअल है, इमिशन नॉर्म 12:4 के है, इंजन सिलेंडर सिंगल सिलेंडर इंजिन है, गियरबॉक्स 4 फीट गियरबॉक्स है, क्लच दिया हुआ है, मल्टी डिस्क वेट टाइप सिलेंडर सिंगल सिलेंडर इंजिन है, एयर कूल वाला, मैक्सिमम टॉर्क है, माइलेज दिया हुआ है. ओके, ये सब डिटेल्स दिए हुए इसके, फ्रंट टायर वगैरह. आप जितना डिटेल्स में जाना चाहते हो उतना डिटेल्स में ये सब दिया हुआ रहता है. ओके, ये आ चुका. अभी लाइट मूविंग व्हीकल में नेक्स्ट व्हीकल देखते हैं,
ये है फोर व्हीलर में टाटा का कैरी ट्रक। आप अगर कैरी ट्रक में जाओगे इसका स्पेसिफिकेशन ना, वन मिनट एक्सटीरियर इंटीरियर लैब चेसी ये देखो इंजन का कैपेसिटी दिया हुआ है, 2 लीटर का इंजन है, टॉप स्पीड दिया हुआ है इसका 1 मिनट स्पेसिफिकेशन को जाते हैं। इंजन 12 स्टेज का 4 का इंजन है, मैक्सिमम पावर दिया हुआ है, मैक्सिमम टॉर्क दिया हुआ है, इंजन कैपेसिटी दिया हुआ है, वॉल टाइप इसका कुछ नहीं। बाद में ट्रांसमिशन में देखो टाइप 5 मैनुअल ट्रांसमिशन, मतलब 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, फॉरवर्ड में 5 गियर है, 1 रिवर्स में गियर है, क्लच सिंगल प्लेट ड्राई क्लच, ब्रेक डिस्क और पीछे ड्रम ब्रेक है। बाद में सस्पेंशन टाइप लिप स्विंग रिजिड सस्पेंशन पीछे के साइड में, फ्रंट में कॉइल सस्पेंशन दिया हुआ है, ओके। स्टीयरिंग मैनुअल स्टीयरिंग है, व्हील टाइप टायर का वगैरह दिया हुआ है, मेजरमेंट आपको पूरा डायमेंशन दिया हुआ है, लेंथ विड्थ फ्रंट ट्रैक रियर ट्रैक, परफॉर्मेंस में टॉप स्पीड दिया हुआ है, 20% ग्रैप मतलब उठा सकता है उतना इंजन, पेलोड का 740 kg, टोटल लोड इतना होता है, इसका लोड व्हीकल का इतना है और 740 वो ग्रैप कर सकता है, कैपेसिटी मतलब फ्यूल टैंक का। सीटिंग के लिए कैपेसिटी ड्राइवर प्लस वन मतलब 2 ही आदमी बैठ सकते हैं, फ्यूल टैंक है 30 लीटर कैपेसिटी का, ओके। लाइट मूविंग व्हीकल में लोडिंग कैपेसिटी के लिए ये व्हीकल आएगा, ओके। नेक्स्ट अभी स्पेसिफिकेशन ऑफ लोडिंग व्हीकल, मतलब जो हेवी ड्यूटी लोडिंग रहता है, हेवी ड्यूटी लोडिंग में फर्स्ट टाटा का बड़ा वाला ट्रक। अभी देखो इसमें परफॉर्मेंस में तो मैक्सिमम पावर मैक्सिमम टॉर्क फ्यूल टाइप इमिशन 12 स्टेज 3 है, व्हील बेस दिया हुआ है, कितने टन का कैपेसिटी है 16 टन का, ओके। ABS अवेलेबल है, पार्किंग ब्रेक अवेलेबल है, स्टीयरिंग अवेलेबल है, टिल्टेबल म्हणजे मंस क्या होता है, टिल्टेबल मतलब स्टीयरिंग ऊपर नीचे हम लोग कर सकते हैं, एडजस्टेबल ड्राइवर सीट अवेलेबल है इसको, ओके। ये सब स्पेसिफिकेशन दिया हुआ रहता है इसका, मतलब ये कौन सा है अभी टाटा का बड़ा वाला ट्रक 16-12 EXE टाटा का, ओके। ट्रक के लिए ये कौन सा आ गया, ये मतलब वेरिएंट में कौन सा वेरिएंट होगा ये, फिर लोडिंग में हेवी ड्यूटी लोडिंग के लिए पैसेंजर व्हीकल लोडिंग व्हीकल, लोडिंग में भी लाइट और हेवी, तो लोडिंग में हेवी ड्यूटी के लिए होगा। फिर नेक्स्ट आता है महिंद्रा ट्रक, महिंद्रा ट्रक भी देखे रहेगा ऑन रोड आपने बहुत सारे लोगों ने, महिंद्रा ट्रक ये देखो इसको कितना कैपेसिटी का है, मैक्सिमम पावर कितना है, मैक्सिमम टॉर्क कितना है, व्हील बेस कितना है, गियर बॉक्स कितना है 6 स्पीड गियर बॉक्स, क्लच के क्या डायमेंशन है, सस्पेंशन क्या है, रियर में कौन सा फ्रंट में कौन सा सस्पेंशन है, ये देखो अभी इसमें टैंक कैपेसिटी 50 लीटर की है, तो फ्यूल टैंक कैपेसिटी 415 लीटर की है और ये AdBlue कैपेसिटी हाई है, उनके पास से जो ये आता है 50 लीटर का जो कैपेसिटी है वो उनका एक लिक्विड डालना पड़ता है, जो लिक्विड इंजन कूलिंग के लिए यूज होता है उसका 50 लीटर का कैपेसिटी है, ओके। ये सब डिटेल्स, मैक्सिमम स्पीड आता है 80 किलोमीटर पर आवर, ओके। ग्राउंड क्लियरेंस दिया हुआ है इन्होंने 264 mm का इसका ग्राउंड क्लियरेंस हो गया, ओके। ये हो गए टाटा इसके डिटेल्स। बाद में ट्रक के अंदर आता है दूसरा एक कंपनी का हम लोग देखेंगे स्पेसिफिकेशन, भारत ब्रांच का।
ओके फिर आप देखोगे तो भारत बेंच के ट्रक इस तरह के दिखते हैं। भारत बेंच कौन से भी इसके ऊपर क्लिक किया, इसके स्पेसिफिकेशन, मॉडल का नाम, मैक्सिमम पावर, मैक्सिमम टॉर्क, नंबर ऑफ सिलेंडर एंड डिस्प्लेसमेंट 6 सिलेंडर, 7 लीटर का इंजन है, 12 स्टेज 4 में आता है। क्लच टाइप देखो, सिंगल ड्राइव प्लेट हाइड्रोलिक कंट्रोल का क्लच है, क्लच डायमीटर दिया हुआ है, गियरबॉक्स है, गियरबॉक्स का नाम दिया हुआ है, 9 में फॉरवर्ड है, फॉरवर्ड में 9 गियर पड़ते हैं, रिवर्स में 1 गियर पड़ता है मैकेनिकली है। ओके एक्सल दिया हुआ है, बाद में व्हील बेस, केबिन का डायमेंशन, लोडिंग स्पैन, ओवरऑल लेंथ कितना है व्हीकल का, ओवरऑल वेट कितना है, हाइट कितना है, फ्रंट का ओवरहैंगिंग कितना है। ओके टोटल, बाद में फ्रेम, जो टोटल जो फ्रेम है जिसमें हम लोग कैरी कर सकते हैं उसका डिटेल दिया हुआ है। एंटी रोल बार है इसमें, इसके अंदर मतलब गाड़ी अगर पीछे जाता है तो मतलब आगे ऐसे चढ़ पे है तो फिर पीछे नहीं आएगा एंटी रोल बार। ओके टायर साइज दिया हुआ है पूरा, स्टेयरिंग, फ्यूल का फिलिंग कैपेसिटी कितना है 180 लीटर का, देखो एडी ब्लू टैंक इसका फिलिंग कैपेसिटी 43 to 36 लीटर का है। ओके वोल्टेज 24 वोल्ट पे चलता है, बैटरी कैपेसिटी कौन सा है, बैटरी कौन सा है, ये सब स्पेसिफिकेशन आते हैं ट्रक के लिए। मतलब अगर आप कार में से ट्रक में से देखोगे तो ट्रक में फ्यूल टैंक का भी कैपेसिटी आता है, एडी ब्लू टैंक का भी कैपेसिटी आता है, क्योंकि उसका हाइड्रोलिक लिफ्टर लगाया हुआ रहता है तो उसका भी कैपेसिटी उसमें देना जरूरी है। बाद में क्या है कि गुड्स व्हीकल रहेगा तो उसका गुड्स कैरिंग का कैपेसिटी भी स्पेसिफिक दिया होता है कि एग्जैक्टली उसके अंदर कितना टन या कितने कैपेसिटी का गुड्स कैरी हो जाएगा। उसके बाद आता है फार्मिंग और अदर के व्हीकल्स, जस्ट लाइक अ महिंद्रा ट्रैक्टर। ट्रैक्टर क्या है कि फार्मिंग का व्हीकल आता है, इसके अंदर ये कोई इसमें भी नहीं आएगा, मतलब ये लोड कैरिंग कैपेसिटी में आता है लोडिंग व्हीकल में, लेकिन मोस्ट ऑफ द स्पेसिफिकेशन में ये फार्मिंग के लिए यूज होता है। फार्मिंग इंजन पावर दिया हुआ है, मैक्सिमम टॉर्क दिया हुआ है, मैक्सिमम पावर दिया हुआ है, नंबर ऑफ गियर देखो 12 गियर फॉरवर्ड में आते हैं ट्रैक्टर को और 3 गियर रिवर्स में आते हैं। नॉर्मल व्हीकल की हम लोग बात करेंगे तो रिवर्स में ज्यादा गियर नहीं आते और फॉरवर्ड में भी 3 या 4 ही गियर आते हैं। तो ट्रैक्टर अगर देखा जाए तो 12 गियर फॉरवर्ड जाते हैं और 3 गियर रिवर्स में आते हैं। नंबर ऑफ सिलेंडर 4 सिलेंडर, स्टेयरिंग टाइप पावर स्टेयरिंग, रियर टायर का डायमेंशन दिया हुआ है, ट्रांसमिशन फुल कॉन्स्टेंट मशीन ट्रांसमिशन है, स्पीड दिया हुआ है, ये सब क्लच का स्पेसिफिकेशन, बाद में हाइड्रोलिक लिफ्टिंग कैपेसिटी 1500 केजी का लिफ्ट कर सकते हैं, कैपेसिटी लिफ्टिंग कैपेसिटी दिया हुआ है। ये हो गया उसका लुक कैसा दिखेगा महिंद्रा ट्रैक्टर। ओके इसमें भी बहुत सारे टाइप्स है, ट्रैक्टर में भी बहुत अलग अलग कैपेसिटीज है, बहुत अलग अलग कंपनीज है जो मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। ओके नेक्स्ट आता है फार्मिंग और अदर व्हीकल में जेसीबी, ये भी आप सब लोगों ने देखा रहेगा जेसीबी। अभी देखो इन्होंने डायरेक्ट दिया हुआ है 4 मीटर तक डायरेक्टली उसका वो जाके यहाँ पे डंपिंग कर सकता है, मतलब हर एक के लिए जो इम्पोर्टेंस है वो अलग अलग है। मतलब आप अगर ट्रैक्टर का देखोगे तो स्पेसिफिकेशन में रिक्वायरमेंट्स अलग है, ये जेसीबी का देखोगे जेसीबी का तो उसका रिक्वायरमेंट्स अलग जाता है। ये देखो मैक्सिमम डाई डेप्थ 4.77 मीटर, मतलब 4.77 मीटर तक वो उठा सकता है पूरा। मैक्सिमम इंजन पावर दिया हुआ है, मैक्सिमम कैपेसिटी दिया हुआ है। अब देखो ये दूसरा मॉडल है उसका, मैक्सिमम डाई डेप्थ 5.05 मीटर, मैक्सिमम इंजन पावर दिया हुआ है। ये अगर देखोगे व्यू मॉडल में तो इसमें देखो मैक्सिमम डेप्थ पावर लोड कैरिंग कैपेसिटी, अभी यहाँ पे इसमें आपको दिखाई नहीं देगा कि इसका माइलेज कितना है, मतलब माइलेज के लिए डिफाइन नहीं है,
कोई माइलेज नहीं दिया हुआ है, क्योंकि माइलेज के लिए जेसीबी बनाया नहीं ना, जेसीबी बनाया क्यों है कि हेवी वर्क के लिए बनाया गया है। इसलिए उन्होंने क्या स्पेसिफिकेशन दिया है कि डेप्थ देखो, इसमें ना ही इसका स्पेसिफिकेशन में लोड कैरिंग कैपेसिटी लिखा है, कितना आदमी बैठ सकता है लिखा है, फोर व्हील ड्राइव या टू व्हील ड्राइव है वो नहीं लिखा है, कितने का गेयर बॉक्स है वो लिखा नहीं है। लेकिन इन्होंने फर्स्ट क्या लिखा है, 4.77 मीटर का डेप्थ ले सकता है वो, मतलब 4.77 मीटर वो नीचे भी जा सकता है और बकेट भरने के बाद 4.77 मीटर तक जाके ऊपर के साइड में वो अनलोडिंग भी कर सकता है। ये इनके लिए इंपॉर्टेंस है, मतलब हर एक व्हीकल आप देखो, अभी स्पेसिफिकेशन हम जैसे ही बता रहे, हम जैसे देख रहे हर एक पॉइंट स्पेसिफिकेशन का, तो स्पेसिफिकेशन में इंपॉर्टेंट क्या है कि कौन से इसका वो है एग्जैक्टली।